हेलो गाइस। आज हम बात करते हैं एक कप सिरप के बारे में जो कि आर्क डेस्ट्रो सिरप है। जिसमें कंपोजिशन की बात करते हैं डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड, फिनोल्फिन हाइड्रोक्लोराइड, क्लोरफेनारामिन मैलिएट सिरप इसमें कंपोजिशन में पाया जाता है। जिसके हम मेन इंग्रेडिएंट की बात करते हैं तो डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg एंड क्लोरफेनारामिन मैलिएट 2 mg, फिनोल्फिन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg इसमें पाया जाता है। जिसके हम बेसिकली यूज के बारे में बात करें तो फर्स्ट ऑफ ऑल ड्राई हकिंग कफ, जो कि सूखी खांसी में इसका उपयोग किया जाता है। एंड सेकंड बात करते हैं रनिंग नोज स्नीजिंग, नाक बह रहा हो, छींक आ रहा हो तब इसका भी इसको उपयोग कर सकते हैं। स्टफ़ी एंड ब्लॉक नोज, नाक जाम हो गई हो खांसी की वजह से तब इसका हम उपयोग कर सकते हैं। एंड वाटरी आई, आँख से पानी आना एंड थ्रोट इरिटेशन में भी इसका उपयोग हम कर सकते हैं, मतलब गले की खराश में। एंड इसको हम उपयोग के लिए बात करते हैं तो स्टोर इन ए कूल ड्राई एंड डार्क प्लेस, मतलब इसको हमेशा विदाउट सन लाइट में रखते हैं। एंड इसको यूज करने से पहले सेक वेल बिफोर यूज होने से पहले इसको सेक कर लेना है। एंड इसके हम प्राइस की बात करते हैं 139 रुपीज़ का ये परचेज कर सकते हैं।